पूरा गया तो यार ये टायर वही टायर है ना, हमने दिखाया नहीं कहीं पर, हमें मिला भी नहीं कहीं दिखाने लायक। तो अभी इसमें हवा भर रहे हैं, अभी थोड़ा सा उठा है तो यहाँ पे हो गया था टायर पंचर, वहां से यहाँ तक ले आया, हमें वहीं रोक देनी चाहिए थी। खत्म है अगर ये बढ़ेगी तो। ए भाई भाई ये पूरा फट गया यहाँ से, सारे मुंह पे मार के आना। उठेगा नहीं ना, भारी है, नहीं तो मार के आता। हाँ मेरे को भी लगा इधर जाना। पंचर हो गया टायर है। हाँ यार पीछे ला, जो भी हुआ वो पथोड़ी पे गई। एक है उतर के देखना पड़ेगा, कोई ज्यादा पंचर तो नहीं हो गया, फट ना जाए। देखियो जल्दी से देख के एक नजर मार के आओ। भाई टायर हो गया अपना, गया पूरा गया तो यार फटाफट जैक निकालो, फटाफट करते हैं। अब नहीं हो पाएगा ना, चढ़ेगी आगे गाड़ी फिर। भाई टायर पंचर हो गया, पूरा फ्लैट हो गया, कहीं ज्यादा ना फट जाए टायर कहीं। थोड़ा तो इधर कर दो। और यार हाँ जैक भी नहीं लगेगा। प्लेन तो आगे है यार, आगे तो ले जाए कैसे। धीरे धीरे ले जाता हूँ, रिम टेढ़ा ना हो, दिक्कत नहीं है। हवा हवा नहीं भर जाएगी ना इसमें, वो भरे देखिए हवा भर के लाओ, हवा जल्दी थोड़ी सी। यार ये टायर वही टायर है ना, हमने दिखाया नहीं कहीं पर, हमें मिला भी नहीं कहीं दिखाने लायक। भाई ये कुछ लग रहा है कि हमारा टायर पंचर हो गया है या हवा कम है, कम लग रही है। देखते हैं ऐसे यार हुआ क्या ऐसे। ओहो सामान लग गया, सामान लग गया। इसमें कोई पत्थर लगा बड़ा तगड़ा वाला। भाई एक बार फिर हो गया ट्रिप में यार, इस बार तो बहुत ही खतरनाक हुआ है, पूरा फ्लैट हो गया। हवा भर के देख रहे हैं, अगर ये उठता है तो इसको वहां ले जाएंगे, क्योंकि ये छोटी चढ़ाई है, यहाँ पे जैक नहीं लग पाएगा। तो अभी हवा भरते हैं पहले यार। तो अभी इसमें हवा भर रहे हैं, अभी थोड़ा सा उठा है, 4.5 हो गया है। हाँ देखते यार 5 हो गया, और यहाँ पे स्नोफॉल भी स्टार्ट हो गई है। तो यहाँ पे हो गया था टायर पंचर, वहां से यहाँ तक ले आया, हमें वहीं रोक देनी चाहिए थी। अब ये देखते टायर कितना कहीं पूरा ना फट गया हो। देखो ये पूरी ये जो लाइन है ना, ये बनाते हुए आया है टायर। छः देखो मैं 2 ऑप्शन है अपने पास। टायर भी चेंज करना पड़ेगा। नहीं टायर चेंज करना है, या तो बैक करके वहां ले जाओ, गंदी नहीं है ना, क्योंकि यहाँ पे ये है, और नहीं तो आगे चलते हैं। मैं देख के आता हूँ। जाओ देख के आओ वहां तक। तो अभी भाई को आगे भेजा है थोड़ा वहां देखने के लिए, वहां प्लेन है कि नहीं है। और अभी 6.5 पे आके अटक गया यार, ये बहुत पावर लग रही है। देखो पूरा फ्लैट हो रखा है यार, जमीन पे चिपका पड़ा पूरा। और यहाँ वैसे यार ऊपर से पत्थर आ रहे हैं, तो गलत जगह पे गाड़ी खड़ी है। 6.5 में नहीं बढ़ रहा आगे। खत्म है, कोशिश करें यहीं पे यार चेंज करने की। जैक नहीं लगेगा ना, गाड़ी पलट जाएगी, गाड़ी वो हो जाएगी, डिसबैलेंस। बढ़ा नहीं बढ़ रहा, नहीं बढ़ रहा यार। अच्छा जैक टेढ़ा ना हो जाए कहीं यार, दिख रहा है कहीं यहाँ पे क्या, कहाँ पे हुआ वो साला। अरे वहीं जहाँ पे हुआ था ना। क्या किया जाए। अरे गाड़ी आ गई। तो यार इसमें क्या है कि हवा तो नहीं बढ़ी 6.5 के आगे, तो इसको भाई ट्राई कर रहे हैं कि हल्का हल्का इसको आगे की तरफ बढ़ाएंगे, अगर ये बढ़ेगी तो। ए भाई भाई
आई थिंक रिम टेढ़ा ना हो जाए। ओ यहीं पे कर लेते हैं, साइड कर दो। नहीं होगा ना, तिरछी है गाड़ी, जैक नहीं लगेगा, जैक फूट जाएगा। चलो मुझे लग रहा है कि यार रिम टेढ़ा ना हो जाए। खींचो फिर, खींचो, करो करो आराम से, करो आराम से। बहुत बिराड़ दो चक्कर। देखते यार क्या बनता है इसका। वहां तक ले जा रहे हैं इसे। देखो मुझे थोड़ा आगे करनी पड़ेगी, नहीं तो हो जाएगा ना, हो जाएगा। चलो शुरू करते हैं, फटाफट दो। तो यार पहले फटाफट टायर चेंज करते हैं जितनी जल्दी हो सके। इसके अभी नट तो ढीले कर दिए मैंने, और यहाँ पर हम लोग इसके स्टेपनी को निकाल रहे हैं। और टायर देखो बहुत बुरी तरह फटा यार, ये देखो ये पूरा फट गया यहाँ से। और ये अभी 1 महीना भी नहीं हुआ टायर को लाए हुए, 15,000 का फटकार लग गया, और इसका कोई क्लेम नहीं मिलना। इस टायर को खींच लोगे, लगाओ हाथ। एक तो हाथ भी ठंडे हो गए ना, काम नहीं कर रहे हैं। खींचो। ओह रुको, जैक पहले जैक लगाते हैं यार, पहले जैक लगाते हैं सर। चलो जैक लगाता हूँ अभी। तो फाइनली हम लोगों ने चेंज कर दिया, और जस्ट 20 मिनट में आज इतनी क्विकली टायर चेंज किया। एक्सपीरियंस। हाँ, और ये भी एक रीज़न था ना, जो जैक है ना, जैक ये देखो हाइट पे लगा हुआ है, तो इसका भी एक रीज़न था कि जितनी जल्दी हो सके कर दें, वरना कहीं बेंड ना हो जाए ये। तो इसलिए इतनी क्विकली किया। लास्ट टाइम तो हमें काफ़ी टाइम लग गया था, वो हमारा फर्स्ट टाइम भी था, और इस बार हमने 20 मिनट में कर दिया गाइस। अब यार ये टायर तो फट गया है, अब जो होना था वो तो हो चुका है, पर बहुत बड़ा फटा यहाँ से देखो यार। और सिर्फ यहीं से फटा है और कहीं से नहीं फटा, तभी इसमें से एकदम से ना हवा एकदम से गायब हुई है। तो अब जैक को उतारते हैं और फिर एक बार हवा चेक करते हैं सबकी यार, किसी और का ना साथ ना हो जाए ऐसा कुछ। अब क्योंकि अब हमारे पास क्या है, स्टेपनी भी नहीं बची, ये स्टेपनी तो गई। और हम लोग हाइट पे थे, इस करके हम लोगों ने सबसे पहले क्या किया, सारे टायर के पीछे पत्थर लगा दिए कि गाड़ी अगर डिसबैलेंस होती है तो बैकअप पीछे ना जाए। घुमा। और यहाँ पर ठंडा इतना है यार, हालत ख़राब हो गई टायर बदलते हुए। हाथों में तो चलो ग्लव्स पहन लेते, पर नाक के रास्ते ना हवा जा रही है और सर चकराने लग गया, दर्द होने लग गया। तो अभी अब हम बोले तो वैसे तीसरे ट्रिप में दो बार टायर फट गए हमारे, और ये टायर तो हम लोगों ने नए डलाए थे यार। हो गया डाउन। अब इसको लगाते हैं इसकी जगह पे और यहाँ से निकलते हैं, क्योंकि इसमें तो पंचर लगने से रहा। अब तो अब बहुत आराम से गाड़ी चलानी पड़ेगी, क्योंकि स्टेपनी नहीं बची अपने पास। पर हमारी क्या गलती है यार, ये जो रोड है ना देखो, इसमें ना पत्थर ही पत्थर है, बनी नहीं है। और कल भी इसमें लेके गए थे हम, और आज भी जब काजा तक गए उसमें पत्थर थे। तो स्पीति जाते हुए ना हो जाता है हमारे साथ, क्या बहुतों के साथ हो जाता है ऐसे इंसिडेंट। पर ये ऑल ट्रेन टायर फेल हो गए सारे मुंह पे मार के आना। उठेगा नहीं ना, भारी है, नहीं तो मार के आता। ओह, 2-4 बंदे ले जाना लेबर चौक से, भाई उठाओ। बंदे के मुंह पे मारना।
तो जो थोड़ी सी टायर गाड़ी चलाई थी उससे सारा चीज़ घिस गई है। क्योंकि यहाँ तक यार, वहाँ से यहाँ तक लेके आना, और देखो ये टायर कैसे लेके आया है सारा। हाँ पंप से वाले हो बोलो, ये सारा टायर यही घिसड़ता आया है। अपने को तो ये भी लग रहा था कहीं रिम ना हो जाए अपना, पर रिम होके पड़ा है। तो हम लोगों ने तो वैसे अपने ट्रिप के लिए वैसे तो पंचर किट भी रखी हुई थी, पर हमें पंचर लगाने का मौका नहीं मिल रहा, सीधा टायर फट रहे हैं। ये किट धरी की धरी रह जा रही है। चलो ये तो ग्लव्स थे जो मैंने पहने थे, गंदे हो गए, पर बहुत फ़ायदा हुआ इससे। तो रखते हैं अब सामान, पैक करते हैं और निकलते हैं यहाँ से अब। तो जी पूरे 1 घंटे के बाद अब निकल रहे हैं। ओह पत्थर नहीं हटाए थे दोबारा बाकी फाड़ रहे हैं क्या? वो एक्चुअली का टायर जो पत्थर लगाए थे वो हटाना भूल गए थे। कुछ छूटा तो नहीं हो गया? मैंने बच्चे मुंडे घुमा के। तो पूरे 1 घंटे बाद चूँकि सारे टायरों की हवा चेक करी, कम ज़्यादा थी, सब में हवा भरी पूरी मतलब कंप्लीट करी 42। उसके फटने का रीज़न ये भी रहा होगा, उसमें हवा कम थी। 36 थी ना उस दिन, और हमने ना, हमें यही लगा कि बाकी सब में 36 ही होएगी, बाकियों में 40-42 थी। उस दिन चिटकुल में पता लग गया था, अगर वहीं पे थोड़ा करते ना हम। अभी नीचे भी तो पता लग गया था, नहर में गए थे जब, वहाँ पे दबा होता टायर। और वही है, जो चीज़ लिखी होती है ना वो जानबूझ के होती है, मतलब इसमें कुछ नहीं बोल सकते हैं। तो जो होना था तो हमने वहाँ भी नहीं, मतलब देख लिया था, वहाँ भी इग्नोर किया। हर चीज़ को पॉजिटिव वे में ही लेना चाहिए। चलो बस अब ये है कि अब हमारे पास एक स्टेपनी नहीं है हमारे पास यार अब, तो बस एक सही है कि यहाँ हल्की स्पीड में फटा है, वो जो उस पर फटता है इतनी तो स्पीड में डिफरेंस हो जाती है गाड़ी। चलो जो होता है यार अच्छे के लिए होता है, बी पॉजिटिव। तो अभी थोड़ा मौसम सा बिगड़ने लग गया है, ऊपर का जो हम हाइट में चढ़ रहे हैं, तो इस साइड को तो बादल लग गया ऊपर, और वहाँ पे खड़ के यार हालत बैंड बच गई यार 1 घंटे में। जो खाया पिया था ना सब बच गया, और अच्छा खाना खा लिया था पहले ही, अगर नहीं खाया होता तो जो टायर 20 मिनट में चेंज हुआ है ना, ये ना हो पाता। पर फिर भी आज मैंने 20 मिनट में टायर को चेंज किया, वो बहुत जल्दी किया मेरे अकॉर्डिंग तो, क्योंकि मैं अपने को आपको लास्ट टाइम के अकॉर्डिंग कंपेयर करूँगा। अगली बार हम और जल्दी करने की कोशिश करेंगे मतलब कि अब वो टायर फाट रहा है। चलो यार चलते हैं, अब सब कुछ ठीक रहे।